ਅਸੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਕਰੇ ਭਰ ਭਰ ਕੇ ਇੱਥੇ ਲਿਆ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ ਨਾ ਪਾਣੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿਖਾਣੇ ਪਾਣੀ ਅੰਡਰ ਕੋਰ ਤੇ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਿਕਾਰਡ ਯਾਰ ਆਵੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪਾਇਆ ਤੇ ਸਾਡੇ ਵੀ ਪਾਏ ਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ ਟੈਂਕਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੇ ਰਹੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣਾ ਨਾ ਪਾਣੀ ਟੈਂਕਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੇ ਆ ਹੁਣ ਤਕਲੀਫ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਰਿਕਾਰਡ ਸਾਡੇ ਦੇ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ 3 ਸਾਲ ਤੋਂ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਆ ਗਿਆ ਨਾ टीटीआई मोहाली दफ्तर के बाहर स्थानक वसनीकां अते दुकानदारां ने किया प्रदर्शन। मोहाली के टीटीआई सिटी विखे अज स्थानक वसनीकां ने अपने घरां दे विच पानी वड़न उपरांत टीटीआई दफ्तर दे विच जम के प्रदर्शन किया अते गंदा पानी टीटीआई दे बेसमेंट विच भर दिता। वसनीकां ने कहा कि लखां रुपए खर्च करन उपरांत भी उन्हां दी किते कोई सुनवाई नहीं हो रही अते वार वार टीडीआई दफ्तर पहुंच कारण उपरांत भी कोई उनादी सार नहीं ले रहा, जिस कारण रो विच आ के उन्होंने यह वड्डा स्टेप चुकिया है। अते दूजे पासे कमर्शियल साइटां दी गल करिए तां करोड़ों रुपए खर्चन दे बावजूद भी उन्हां लोकां दे दफ्तर तक कोई भी आ नहीं सकता, क्योंकि रस्ते विच वड्डा तालाब रूपी पानी भरिया पिया है। इस संबंध जदों टीडीआई दफ्तर विखे गलबात की गई तो उन्होंने कहा कि जल्द ही इस मामले का हल कढ़िया जा रहा है। ਸਰ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਕੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੋਈ? ਸਰ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ TDI 'ਚ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਬੜੀ ਸਾਰੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਪਾਣੀ ਇਕੱਠਾ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ, ਐਂਟਰੈਂਸ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਫੁੱਟਫਾਲ ਬੰਦ ਹੈ, ਕੋਈ ਕਲਾਇੰਟ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਸਾਰੀ ਮਾਰਕੀਟ ਵਾਲੇ ਵਿਹਲੇ ਬੈਠੇ ਹੈ, 6-6 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਅਪ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ, ਪਰ ਇੱਥੋਂ ਕੋਈ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਸਰ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕੀਤੀ ਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ TDI ਆਫਿਸ? ਸਰ TDI 'ਚ ਬੜੀ ਵਾਰੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੇਲਸ ਦੇ ਥਰੂ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਫੋਨ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਮੇਲਸ ਵੀ ਪਾਈਆਂ, ਦਿੱਲੀ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਆਫਿਸ ਵੀ ਪਾਈਆਂ, ਈਵਨ ਤਨੇਜਾ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪਰਸਨਲੀ ਮਿਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਈਮੇਲ ਆਈਡੀ ਦਿੱਤਾ, ਉਸ 'ਤੇ ਵੀ ਮੇਲਸ ਪਾਈਆਂ। ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਰਿਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਵੀ, ਹਰ ਵਾਰੀ ਮੇਲਸ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਅਪਡੇਟਡ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ। ਮੇਨਟੇਨੈਂਸ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੈਗੂਲਰ ਇੱਥੇ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਦੇ ਆ, ਕੁਛ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਸਾਫ਼ ਸਫਾਈ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਮੇਜਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆ ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਉਦਾਂ ਦੇ ਉਦਾਂ ਹੀ ਖੜੀਆਂ। ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਿਰਫ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਐਂਟਰੈਂਸ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਐਂਟਰੈਂਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਪਾਣੀ ਖੜਾ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਐਂਟਰੈਂਸ ਦਾ। ਇੱਥੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫੁੱਟਫਾਲ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ 2-wheeler ਜਾਂ ਪੈਦਲ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ? ਵਪਾਰ ਨਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਫਰਕ ਪੈ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਫੁੱਟਫਾਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਵਾਕਿੰਗ ਕਲਾਇੰਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, 2-wheeler ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ, ਪੈਦਲ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਆ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਅੰਦਰ ਵੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਸਿਰਫ ਕਾਰ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਅੰਦਰ ਆ ਸਕਦਾ ਇੱਥੇ। ਸਰ ਕੋਈ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕੀਤੀ ਕਦੇ? ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਵਾਰੀ ਮੇਲ ਪਾਈ ਹੈ ਲਾਸਟ ਜਦੋਂ ਸਰਕਾਰ ਹੋਇਆ ਕਰਦੀ ਸੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਚ, ਉਦੋਂ ਪਾਈ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਪਾਈ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪਰ ਹੁਣ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਮੇਲਸ ਪਾ ਪਾ ਕੇ ਸਭ ਕੁਝ ਫੈਡ ਅਪ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਬੜੀ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਕੋਈ ਗਮਾਡਾ ਨੂੰ ਜਾਂ ਪੁੱਟਾ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਵੱਡੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਭ ਤੱਕ ਦੀ ਕੋਈ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਸਕਦੇ? ਆਪਣੇ ਪਰਸਨਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜੋ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹ ਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਤੇ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਪਰੋਚ ਤੇ TDI ਤੱਕ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਈਵਨ ਦਿੱਲੀ ਆਫਿਸ ਤੱਕ TDI ਦੇ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਤਨੇਜਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਓਨਰ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਸਰ ਇਹ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲਣ ਦਾ ਫਿਰ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਕੀ ਨਿਕਲਦਾ? ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹਦੇ, ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਸਾਹਮਣੇ ਤੇ ਡਰੇਨ ਹੈਗੀ, ਇੱਕ ਪਾਈਪ ਪੈਣੀ ਹੈ 12-14 ਫੁੱਟ ਦੀ ਪਾਈਪ ਪੈਣੀ ਹੈ ਤੇ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗਾ, ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਲੰਬਾ ਚੌੜਾ ਕੰਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਪਰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਕਰੋੜਾਂ ਦੇ ਛੋੜ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਉਹ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਪਾ ਰਹੇ। ਸਰ ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾ ਰਹੇ? ਦੇ ਨੋ ਬੈਟਰ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਸਾਡੀਆਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀਜ਼ ਡੀਵੈਲਿਊਏਟ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਇੱਥੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕਿਰਾਏਦਾਰ ਆਉਂਦੇ ਆ 2-4 ਮਹੀਨੇ ਬੈਠ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ, ਜਿੱਥੇ ਤੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਪਾਣੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਸੀਵਰੇਜ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ, ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸੀਵਰੇਜ ਨਹੀਂ, ਓਪਨ ਸੀਵਰੇਜ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਾਰਾ, ਪਾਣੀ ਸਾਡੇ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਵਿਦਆਊਟ ਮੋਟਰ ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਚਲਾ ਸਕਦੇ, ਲਾਈਟ ਬਹੁਤ ਰੇਅਰਲੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈਗੀਆਂ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ 12 ਫੁੱਟ 15 ਫੁੱਟ ਦੀ ਪਾਈਪ ਨਾਲ ਕੰਮ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ ਜੀ, ਪਰ ਅੱਜ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਂ ਟੈਂਕਰ ਭਰ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਫਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਾਂ ਚਲੋ ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਲੱਗੀ, ਉਹ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਸਾਰੇ ਤਰੀਕੇ ਰਿਜ਼ੈਂਟਮੈਂਟ ਦੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਨਾ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਪਰਸਨਲ ਰਾਏ ਕਿ ਉਹ ਨਹੀਂ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਹੈ, ਹੋਰ ਤਰੀਕੇ ਹੋਰ ਸਾਨੂੰ ਅਪਣਾਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ, ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੀਏ ਅਸੀਂ। ਭਾਈ ਜਦੋਂ ਲਏ ਸੀ ਉਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਇੰਨਾ ਪਾਣੀ ਖੜਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ, ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸੀਜ਼ਨ 'ਚ ਅਸੀਂ ਲਏ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ 6 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਖੜਾ ਹੋਏਗਾ, ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੋਪਰਟੀ ਲੈਂਦਾ ਬੰਦਾ 1-2 ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਉਹਦੀ ਪੇਮੈਂਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ, ਇਹ ਸੋਚੀਦਾ ਹੌਲੀ ਹਾਲਾਤ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਪਰ ਪਿਛਲੇ ਇੰਨਾ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ
सर्टन टाइम तो आके उसकी बस हो जाती है। सर की नाम थोड़ा? मेरा नाम है शेखर कटवाल। आज इकट्ठे हुए हैं एयरपोर्ट रोड पे, की गल की हुई? सर होटल शांति सागर है यहाँ पर सामने 118 टी डी आई सिटी में, और यहाँ पर हम देख रहे हैं ये एंट्रेंस यही है जो टी डी आई सिटी का एंट्रेंस यही है। बरसात होती है पानी पूरा भर जाता है, इतने बड़े होटल, दो होटल हैं इतने बड़े, इतने सारे कस्टमर आते हैं यहाँ पे, लेकिन क्या हम दिखाते हैं उनको, इतना सारा पानी भरा है वो बंदे यहीं से मुड़ जाते हैं। लाखों का बिजनेस है, इसी से मतलब फ़र्क पड़ रहा है। आपका शोरूम का नाम क्या? होटल है सर हमारा, होटल शांति सागर, 292 नंबर शोरूम है। कितने टाइम से ये पानी रुका हुआ है? जब से बरसात, जितनी बारी बरसात होती है हमेशा पानी खड़ा होता है, एक बार बरसात होगी पानी खड़ा हो जाएगा। सोल्यूशन क्या होता है इसका? कुछ भी सोल्यूशन नहीं, आपने देखा अभी ट्रैक्टर आता है, ट्रैक्टर भी तभी आता है जब 3-4 दिन के बाद पानी इकट्ठा होता है, 3-4 दिन वो ऐसे ही खड़ा रहेगा। अगर बरसात होती रहेगी तो ट्रैक्टर नहीं आएगा, आज बरसात नहीं है तो ट्रैक्टर आया 4-5 दिन के बाद। कंप्लेंट करते हैं TDI में, जो कंप्लेंट नंबर है इनका, कंप्लेंट करते हैं हमेशा, कहते हैं भेज रहे हैं, लेकिन वो ये बरसात होती है, जब बरसात नहीं होगी 4-5 दिन के बाद, आज ट्रैक्टर आया तो आज थोड़ा सा इन्होंने किया तब हुआ है। अदरवाइज एडमिनिस्ट्रेशन के साथ चेक नहीं किया जी? एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं सर, हमारे पास जो कंप्लेंट नंबर है, सेंट्रलाइज कंप्लेंट नंबर होता है, सर हमेशा कंप्लेंट करते हैं। बात करें सरकारी उनके कानों में बात पहुँचाई जाती है हर बार। इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम है वहाँ पर, ट्रांसफार्मर है पीछे वो ओपन है पूरे, यहाँ पर हमने देखा तारें बिछाई गई हैं वो भी ओपन है सारी, यहाँ पर काम हुआ है कट हुई हैं तारें फिर जोड़ी गई हैं वो ओपन है सारी, पानी होगा, पानी में भी करंट जा सकता है पूरा, कुछ भी हो सकता है। आपने तो बताया उनको भी यहाँ करंट भी आ सकता है? ट्रांसफार्मर दिखाया उनके जो पीछे ट्रांसफार्मर सारे, वहाँ पर कई बार पार्किंग भी हुई है, उनको दिखाया है वो ठीक करके चले गए, लेकिन ट्रांसफार्मर क्लोज नहीं हुआ है, खुले हैं सर सारे ट्रांसफार्मर, उनके फेसिंग सारी खुली हुई है। हाँ जी हाँ जी, अभी हमने देखे कैमरे पर भी दिखा सकते हो कि जॉइंट लगे हैं वहाँ पर, वो ओपन है और पानी पूरा, इस पूरे पानी में करंट जा सकता है उसकी वजह से, तो ये बहुत गंभीर मुद्दा है। सर मेरा नाम डॉक्टर परविंदर है। सर आज इकट्ठे हुए हैं कि इशू की सर, इतने TDI की मार्केट में ही मेरा डेंटल क्लिनिक है, पिछले 3-4 साल तो मैं इतने काम कर रहे हैं, इतने हर सीजन के यही हाल असं देखते हैं, एंट्रेंस से पानी तो देख लो या कोई भी मेंटेनेंस देख लो, इतने बिल्कुल पुअर मेंटेनेंस चल रही है। ये अज की कहानी नहीं, मतलब मेरे को बीइंग द ओनली मेडिको इन दिस रीजन, मैं कला मेडिको बैठा, किन्ने लोग इस पानी डिग चुके हैं जिन्हें फर्स्ट एड मैं आप की हैं, इस चीज़ की रिपोर्टिंग मैं उस दिन सेम डे TDI भी की है, हर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस की है, पर अज तक कोई एक्शन नहीं लिया गया। मेरे को फीमेल स्टाफ आते हैं सवेरे स्कूटर से ट्रैवल करते, कई बार वो डिगे स्लिप होकर गिरे, साडे इंपलॉइज़ कई इतने गिर चुके हैं, इन्नी नुकसान असं भोग चुके हैं, पर हाल तक कोई नहीं है। सैकेंड सर, मैं इतने इन्ना स्टैंडर्ड ना काम कर रहा, एक ISO सर्टिफिकेशन मेरे को हैगी है, मेरी ही क्लीनिक के पिछले मेन सीवर जो पिछले 6 महीने तो टूटा पै, दो पार्ट सैपरेट होता, सारा पानी गिरता पै मेरी बिल्डिंग के अराउंड, मैनू पोल्यूशन बोर्ड तो सर्टिफिकेट आ रहे हैं, इन्हों कोई एक बार इन्नी भी नहीं रिस्पोंसिबिलिटी बनी कि असं आके उन्होंने चेक कर लिए, उन्होंने हाले तक रिपेयर नहीं किया। मेरे नाल दे प्लॉट दे विच इस टाइम पूरा पानी भरया होया और सारा सीवरेज मिक्स होकर आ रहा है, दसो बीमारियों का घर भी यही बन रहा है, मच्छर भी इतने आ रहे हैं। सर लोग तो डॉक्टर को बीमारी देन आते लैन तो नहीं आते, इसलिए सर कोई आएगा नहीं ना, जो कोई ऐसी एंट्रेंस, ऐसी मेंटेनेंस, ऐसे आवाजाही देखेगा तो कोई किसी को आके कोई भी सर्विस, मैं डॉक्टर नहीं कहता, देखो होटल से खाना खाने कोई बंदा आता या कोई किसी भी सर्विस ले आता, कम से कम पहले सफाई देखता, असं अंदर किन्नी भी सफाई रख ली है, साढ़े बैक च लेन है वो अज लेन दिखती भी नहीं है, उस इन्नी पुअर मेंटेनेंस, अच्छ पूरी मिट्टी भरी हुई है, ਤੇ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਇੰਨੀ ਗੰਦਗੀ ਹੋਣ ਪਰ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਚੀਜ਼ ਇਫੈਕਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਦੇਵਿੰਦਰ ਪਾਲ ਹੈ, मैं हेड ऑफ फैसिलिटी हूँ यहाँ पर TDI में, TDI इन्फ्राटेक में। सर आज जो यहाँ पर लोगों ने आके कुछ किया है, किसी पानी वगैरह प्रदर्शन किया है, पानी उसके बारे में क्या बोल रहे? देखिए मेरे हिसाब से कोई भी इशू एमिकेबली रिजॉल्व हो सकता है, लॉ ऑर्डर को हाथ में लेने का किसी को नहीं लेना चाहिए, कोई भी डिजास्टर है मैन मेड नहीं है। आज जो उनका जो वाक्या हुआ है, सुपर 74 एक हमारे जगह है, यहाँ पर बारिश की से पानी भरा था, तो टीम यहाँ पर काम कर रही थी, अभी पानी बिल्कुल नहीं है, तो हमने कमिट किया था कि आज हम फर्स्ट टाइम इसे क्लियर कर देंगे, पर चलो अपना लोगों ने अपना गुस्सा जो भी निकाला यहाँ पर, जो प्रदर्शन किया है रोज, ये चीज़ था। देखिए अभी जो इशू है वो बारिश की वजह से है, वो मैन मेड नहीं है, दैट इज़ अ नेचुरल डिजास्टर। आपके अलावा पूरी मोहाली में देखिए अब हैवी डाउनपोर है, तो सारे एरिया इफेक्टेड हैं। सर,
कमर्शियल साइड की बात करें तो वहाँ पर भी जो शोरूम है उन्होंने भी एजुकेशन आए कि हमें आने जाने में हमारे कस्टमर को अंदर प्रॉब्लम हो रही है, रोड पे एंट्रेंस पे बहुत ज़्यादा पानी भरा रहता है। सर देखिए, बारिश में बीट TDI हमारे आसपास के, जैसे आप जाके चीमा बॉयलर वाली लाइटें हैं या छज्जू माजरा है, सनी इनक्लेव है, सारे एरिए सारे इफेक्टेड हैं, नॉट ओनली TDI, लेकिन हमारी टीम जो है 24/7 काम कर रही है और अभी देखिए अभी बिल्कुल वहाँ पानी नहीं है। सर पानी के अंदर जो तारें पड़ी हैं उनका क्या है, किसी को फ्रंट लाइन में तो जिम्मेवारी किसकी बनती है? देखिए जो टाइमली रिपेयर मेंटेनेंस है वो टीम कर रही है, अगर ऐसा कुछ हमारे नॉलेज में आता है तो हम उसकी प्रिवेंटिव मेंटेनेंस करेंगे। जैसे सर आज भी पानी बहुत था आपके, नो डाउट उसमें टेंडर्स लगे हुए थे पानी निकालने के लिए जी, लेकिन वायर्स का जैसे पहले आपको बोला है कि वायर्स नंगी पड़ी हैं, यदि आपके किसी एम्प्लॉइज को भी करंट लग जाए तो उसको क्या? नहीं, ऐसा कोई एरिया होता है सबसे पहले हम क्या करते हैं उस एरिया की सप्लाई कट कर देते हैं, ठीक, उसके बाद ही काम होता है क्योंकि सेफ्टी हमारे लिए, हमारे एम्प्लॉय की सेफ्टी सबसे पहले है। सर वो तो काम करने की बात है, जब काम नहीं कर रहा तो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? देखिए ऐसा कुछ एरिया जो है टीम काम कर रही है, अगर कुछ होगा तो हम ऑन द स्पॉट पे एक्शन लेके ठीक कराएंगे उसे। सर एक हाई प्रोफाइल प्रोजेक्ट होने के बावजूद अगर ऐसी चीज़ें आ रही हैं तो लोगों में सर इसका बैड मैसेज आ रहा है, उसके बारे में? देखिए हाई प्रोफाइल बजट जो हमारी कमिटमेंट है अपने विसिनिटी में रेजिडेंट के, हम पूरी तरह से कर रहे हैं, वी आर 100% कंप्लाइंट कंपनी, जो भी इश्यूज आते हैं हम डिस्कस करके मैनेजमेंट से उसको टाइमली रेजोल्यूशन दे रहे हैं। हमारे यहाँ पे देखिए एक साल में हमने बहुत सारे काम किए हैं, रोड्स बनाई हैं नई, हमने रेन हार्वेस्टिंग पिट बनाई है, हमने पानी के बोरवेल बनाए हैं ताकि लोगों को पानी की दिक्कत ना हो। अंदर जाने दो।